हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपसे एक बार मैक्सिमस नोवा 23 गेमिंग में। एंड पिछली बार हमने बहुत कुछ किया था। तो पिछली बार किसी ने मुझे कमेंट किया था कि मैंने खुफिया रास्ता नहीं बनाया है। तो अभी मैं जाके दिखा देता हूँ। ये मैंने थोड़ा सा किया है और ये मैंने सीढ़ियाँ बना दी हैं और सब कुछ पहले जैसा ही है, ठीक है। और ये घर बना दिया, ये तो देख लिया होगा, नहीं देखा होगा, ठीक है। मैंने घर बनाया था और ये मैंने खुफिया रास्ता बनाया है। ये पेड़ के अंदर से नीचे से मैंने बनाया है और इससे मैं कहीं भी जाके जा सकता हूँ बहुत ही आराम से। ये बहुत ही आराम से निकलने का रास्ता है, कोई कुछ नहीं कर सकता हमें। हम बहुत ही आराम से चले जाएंगे और सब देखते के देखते रह जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर मैंने बीच बीच में टॉर्चेस लगाई हैं एंड ये बड़े ही आराम से, बहुत ही आराम से। और ये हम निकल गए और ये रास्ता है। यहाँ पर मैंने माइनिंग की है अंत तक और ये बस ऐसे ही है। यहाँ तक मैंने खोदा था, देखा था, यहाँ पर मुझे कुछ आयरन मिले थे और ये हमारा वही वही जगह है। और यहाँ से भी मैंने खोदी थी, ये भी आपको पता ही होगा शायद। और यहाँ से खोद के ये रास्ता है, ये रास्ता यहाँ से ऐसे निकल जाता है। और ये क्या था? ये क्या था? आवाज़ है किसी की? क्या हुआ इस गेम में? कुछ तो हुआ था अभी। ये क्या था? ये एकदम से किस चीज़ की आवाज़ आई थी? ये सारे विलेजर्स भाग क्यों रहे हैं? मैं समझ नहीं पा को हुआ था अभी। डर रहे हैं। मैं तुझे आज़ाद कर देता हूँ। तू भी कब तक बेचारा यहाँ पर रहेगा? अभी तुझे आज़ाद कर देता है, तू भी अच्छे से भाग पाएगा फिर। हाँ, ये भी कह रहे हैं, हाँ इसे आज़ाद करो। ये लो, बाहर निकलिए सर। सर आ जाइए सर। शायद ऐसे ही कोई आवाज़ आई थी, मुझे नहीं पता किस चीज़ की आवाज़ थी, लेकिन बहुत ही खतरनाक आवाज़ थी। मुझे लगा कोई खतरनाक चीज़, कोई खतरनाक मॉब यहाँ पर स्पॉन हो गई है। इन्होंने तो नहीं की थी। ये ऐसी आवाज़ कैसे कर सकते हैं? अरे पीछे मैंने 2 पेड़ लगा दिए थे और यहाँ से मैं निकल सकता हूँ। यहाँ पर मैंने गेट नहीं लगाया है, मैं गेट लगा दूंगा। यहाँ से वैसे ख़तरा भी नहीं है किसी के आने का। तो ठीक है, मैंने यहाँ से खुदाई की थी और मैं 12th लेवल तक गया था, लेकिन मुझे कुछ नहीं मिला। तो चलो दोस्तों, अभी हम यहाँ से चलते हैं। आयर स्टोन्स मिले थे, इनको मैंने माइन नहीं किया, तो चलो अभी इन्हें माइन कर लेते हैं। डायमंड की तलाश की थी, डायमंड जो मिले ही नहीं। ज़्यादा नहीं खोदा क्योंकि मुझे पता था कि यहाँ नहीं मिलेंगे, क्योंकि हमें माइन में ही जाना पड़ेगा। क्योंकि यहाँ पर प्रोबेबिलिटी बहुत कम होती है डायमंड मिलने की। पर मुझे थोड़े से आयरन मिल गए थे, तो मैंने ये डायमंड मिल गए थे और मुझे कोई गोल्ड वोल्ड कुछ भी नहीं मिला। यहाँ मैंने थोड़ा सा खुदाई की थी पर उसके आगे मुझे कुछ भी नहीं मिला था, ठीक है। तो ये बहुत आगे तक मैंने की थी, अभी मैं वहाँ नहीं जा सकता। तो चलो वापस चलते हैं यहाँ पर। अब मुझे एक माइन मिल गई थी, तो हम पहले माइन में चलेंगे आराम से। अभी हम जा रहे हैं। मुझे एक माइन मिली थी, मैं वो माइन दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले मुझे लगता है रात हो गई है, तो अभी हमें जाना पड़ेगा। मुझे रास्ते में एक क्रीपर मिला था, मेरी बहुत हालत टाइट कर दी उसने। वो सारा का सारा रास्ता फट गया। अब मैंने वो रास्ता वापस बना, तो अभी हम घर में थे बहुत ही आराम से। आवाज़ आ रही है, पता नहीं किस चीज़ की। अच्छा, मेरे पेट की आवाज़ आ रही है क्या? पता ही नहीं लगता किस चीज़ की आ रही है। सबसे पहले तो सो जाते हैं। ये मॉन्स्टर्स की और बड़ी दिक्कत है, हमेशा मेरे घर के आसपास मॉन्स्टर रहते हैं और मैंने घर को सुंदर लगाने के लिए ये और लगा दी शीशे। अब मुझे मॉन्स्टर दिखते ही रहेंगे हमेशा। स्पाइडर, मत जाइयो मत जाइयो, सोने दे मुझे, उसके बाद सुबह आना, फिर बात करूँगा तेरे से, ठीक है। क्रीपर, ओह मैन, क्रीपर नहीं मानेगा। ठीक है, कहाँ है स्पाइडर? आना, तुझे शायद मौत पुकार रही है। ये अब हम वो भी बना सकते हैं। हमारे पास सिर्फ 2 वो थे, लेकिन बाद में करेंगे। इतनी कौन खर्च करेगा एरोज़? नहीं बनाऊंगा मैं अभी, मैं बाद में बनाऊंगा। अभी हम चलते हैं, अभी हम अपनी चीज़ें ले लेते हैं, ठीक है। तो ये ली, ये भी ली, ये भी ली और ये भी ली। और मुझे 13 आयरन मिले थे, मैंने ध्यान ही नहीं दिया। इन्हें सबसे पहले कर लेते हैं ठीक। और अब अपन पहन लेते हैं अपना आर्मर, ठीक है। एंड ये रहा,
ये और ये। और वो कहाँ है अपनी, ये भी अपने पास ही है। और इसे भी अभी पहन लेते हैं, ये पहन ली। अब अपना आर्मर कंप्लीटेड है। हाँ बिल्कुल सही, मुझे वर्क करना आ गया इसके साथ। आयरन को निकाले, नहीं आएंगे तब तक आयरन निकल जाएंगे। और खाना, खाना सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, खाने को रखें। ठीक है, अब हम चलते हैं। अब हम पूरी तरह से रेडी हो चुके हैं सभी तरह के ज़ोंबीज से लड़ने के लिए, और मेरे प्रिय भाई साहब क्रीपर से भी के लिए। तो सबसे तो यार स्वॉर्ड नहीं ली, और मैं कह रहा हूँ मैं रेडी हो चुका हूँ। स्वॉर्ड कहाँ है मेरी, मेरी तलवार कहाँ है, मेरी स्वॉर्ड कहाँ रख दी मैंने, ये रही। क्रीपर भाई साहब कहाँ गए, मुझे क्रीपरों से बहुत डर लगता है। आजा यहाँ यहाँ। ओह नो, इसमें हम क्राउच नहीं हो सकते। ठीक, यहाँ आजा, आजा क्रीपर, आजा। कोई नहीं, गेट टूटा, कुछ नहीं हुआ, सब कुछ ठीक है, पानी की वजह से तो फ्रेंड्स हम अभी माइन में आ चुके हैं, और बहुत ही ऊपर से कूदे हैं यार। बहुत सारे लोग हैं यहाँ पर, तो बहुत ही सारे ज़ोंबीज़ है भाई। बहुत ख़तरनाक काम होने वाला है। कैसे जाएंगे, यहाँ लगाओ सबसे पहले तो एक टॉर्च। एक ज़ोंबी मुझे दिखा था, मुझे डर लग रहा है बहुत ज़्यादा। मुझे माइन से सच में बहुत डर लगता है, कभी भी कोई भी ज़ोंबी आ सकता है। अबे लग जाना, जल्दी से लग जा, जल्दी से। फिर मुझे किसी चीज़ से डर नहीं है। ओह, मैं एकदम से डर गया, ये क्या। आजा स्पाइडर, ओह मैन आजा, मैं तुझसे नहीं डरता। मैं स्पाइडर से नहीं डरता, बेइज्जती स्पाइडर की। अभी स्पाइडर आएगी भागी भागी, चलो चलते हैं। जब तक मेरे पास शील्ड है कोई कुछ नहीं कर सकता मेरा। बस यही देखना बाकी रह गया था। पता है मैं क्यों भाग के आया, क्योंकि एकदम से मुझे पता चला कि वहाँ पर बहुत खतरा है। अब मैं वहाँ पर ऐसे नहीं जाऊँगा, मुझे वहाँ पर जाते ही सबसे पहले तो ब्लॉक्स और ये टॉर्चेस और ब्लॉक्स, मैं जल्दी से टॉर्चेस लगा दूंगा और ब्लॉक्स लगा दूंगा। तो यार फ्रेंड्स, अगली एपिसोड में हम ये काम करेंगे, टॉर्चेस लगाएंगे और बाकी सारा काम करेंगे। अभी हम यहाँ पर हैं और माइन में है। अभी मैं थोड़ी सी माइनिंग करूँगा और फिर मैं डायमंड फाइंड करूँगा, और उसके बाद अगले एपिसोड में हम डायमंड्स माइन करेंगे, और यहाँ पर हम इन ज़ोंबीज से फाइट लेंगे, सामने जाके फाइट लेंगे। अगले एपिसोड में हम करेंगे सब कुछ। बाय, सी यू अगेन।